दोस्तों आज हम लोग बेसिकली इंजन नॉक के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो ये इंजन नॉक क्यों होता है उसके बारे में बात करते हैं। तो इंजन नॉक के बारे में समझने से पहले हम वो 4 स्ट्रोक समझ लेते हैं तो जिसमें हमारा वो इंजन काम करता है। तो पहला हो गया आपका इंटेक, जिसमें कि आपका एयर और फ्यूल का मिक्सचर पेट्रोल इंजन में इंटेक से अंदर आता है। फिर हो गया आपका कंप्रेशन, जब पिस्टन उसको कंप्रेस करता है उस फ्यूल मिक्सचर को। और फिर हो गया आपका कंबशन, वो स्पार्क प्लग जो है उसको इग्नाइट करता है, वहां पे आपका पावर जनरेट होता है। और फिर हो गया आपका एग्जॉस्ट। तो बेसिकली क्या है कि जब ये पिस्टन इस मिक्सचर को कंप्रेस करता है तो ये बहुत हाई प्रेशर एरिया हो जाता है। और जस्ट बिकॉज इसका ये हाई प्रेशर एरिया होता है तो यहाँ पे आपका जो टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है। तो जस्ट अब जैसे ही वो इग्नाइट करता है तो यहाँ पे आपका एक फ्लेम जनरेट होता है। जो फ्लेम है वो एक्सपैंड करता है। कई बार क्या है कि कंप्रेशन के वक्त क्या होता है, यहाँ पे जो एयर एंड फ्यूल का मिक्सचर है वो सेल्फ इग्नाइट टेम्परेचर पे पहुंच जाता है, मतलब सेल्फ वो खुद ही इग्नाइट हो जाता है। तो क्या है, ये फ्लेम जनरेट हो रहा है और यहाँ पे एक और फ्लेम इसका जनरेट हो गया कि वो सेल्फ इग्नाइट हो गया। तो दोनों आपस में जब कोलाइड करते हैं तो वहां पे एक वेव जनरेट होता है जिससे आपके इंजन में नॉक होता है।